अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है मेरी यूट्यूब फैमिली का। उम्मीद करती हूँ कि सारे बिल्कुल ठीक होंगे। तो जनाब आज जन्नत की काफ़ी तबीयत ख़राब है। आज जन्नत स्कूल भी नहीं गई तो काफ़ी अपसेट हुई है। तो चलिए फ्रेंड हम जन्नत के पास जाते हैं, तो जन्नत का हाल चाल पूछते हैं कि जन्नत कैसी है। हाय जन्नत। मुझे यहाँ बहुत पेन हो रहे हैं। किधर? मुझे प्लीज मेडिसिन दे। मम्मा पेन हो रही है बहुत सख्त। तो जी जनाब आज जन्नत की बहुत तबीयत ख़राब है। आज जन्नत सपारा पढ़ने भी नहीं गई, आज जन्नत स्कूल भी नहीं गई है क्योंकि जन्नत को काफ़ी चेस्ट इन्फेक्शन हुआ है। इसे मना मैं करती रहती हूँ ये चीज़ ना खाओ, बीमार हो जाओगी। स्कूल जर्सी पहन के जाओ, टोपी पहन के जाओ, पर जन्नत तो मेरी एक भी नहीं सुनती। तो देखें जी आज जन्नत साहिबा फिर बीमार हो गई हैं। तो फिर क्या बनाऊँ आपके लिए नाश्ते में? कुछ नहीं, मैं प्लीज खाने का दे, मैंने कुछ खाना। आप बस मेरे पास बैठ जाए प्लीज, बहुत सख्त पेन हो रही है। पापा मुझे भी आपकी बहुत याद आ रही, मैं आपको बहुत मिस कर रही हूँ, प्लीज मेरे पास आ जाए। तो चले जनाब मैं फिर जन्नत के लिए कुछ बनाती हूँ। तो सुबह तो वैसे इसको मैंने कावा बना के दिया, उसमें शहद डाल के दी है। मैंने कहा ये पियो, इससे काफ़ी तुम्हारा गला बेहतर हो जाएगा। तो देखते हैं फिर इसको डॉक्टर के पास लेके जाती हूँ, चेक करवा के लाती हूँ। तो आप सभी जन्नत के लिए दुआ करना कि जन्नत जल्द से जल्द ठीक हो जाए, क्योंकि अब जन्नत की जो है ना क्लास में टेस्ट वगैरह भी स्टार्ट हो गए हुए हैं। तो जन्नत स्कूल से मिस हो तो ये भी बात गलत है, क्योंकि पहले भी जन्नत 2 वीक अपनी नानों के घर रह के आई है, तो इसने 2 वीक छुट्टियां की हैं। तो चलें ठीक है फ्रेंड, आप सब अपना बहुत ख्याल रखना और हम सबको दुआओं में याद रखना। तो अब हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। चलो जन्नत बाय बाय कर दो। ऐसे जितनी जन्नत शरारती है ना, आज तो सही जन्नत जो है ना टेक के लेटी हुई है।